हेलो दोस्तों, मैं आज आ गया हूँ एक नया वीडियो लेके। तो देखो यहाँ पर कितने सारे टॉयज है। इस सब टॉयज को आज मैं आपके साथ अनबॉक्स के साथ साथ चला के भी दिखाऊंगा। ये देखो, हम सब कार एक साथ रख देते हैं। ये है एक ब्लू कलर कार। इस बड़ी कार को यहाँ पर रखते हैं। आप पुलिस वाली कार लेता हूँ। ये रही कार पुलिस। अब मैं लेता हूँ बेंटेन कार। बेंटेन को सबके पहले रखता हूँ। देखिए कितने सारे टॉयज। वाह गाइस, ये तो एक मुर्ग है। मुर्ग, इस बड़े मुर्ग को हम यहाँ पर रखते हैं। रख दिया। अब हम मार्क MC क्वीन कार ले लिए। रेड कार, ये भी हम सबके पहले ही रखते हैं। ऑसम, बिल्कुल ऑसम। वाह गाइस, ये तो एक डक है। डक, इस बड़ी डक को हम यहाँ पर रखते हैं। और ये है सुपर स्पीड कार, ये भी हम यहाँ पर रखते हैं। रख दिया ब्रो, रख दिया। एक आर्मी हेलीकॉप्टर, ये हम यहाँ पर रखते हैं। तो देखो गाइस, हम बहुत सारे कार आपके साथ अनबॉक्स करा। अब हम इस बड़े टॉय को ड्राइव करके दिखाएंगे। तो चलो बात नहीं बोल के ड्राइव करते हैं। पहले जाएगा हमारा मरक। वाह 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 वाह, क्रैश कर लिया। अब आएगी बेंटेन कार। बेंटेन कार, लेट्स गो। बेंटेन कार, लेट्स गो। अब जाएगी पुलिस कार। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ गाइस, सुपर कार। ओ सुपर कार बहुत ही सुंदर है। अब आएगी काऊ। हम्बा। अब आएगी MC क्वीन कार।